तो आज हम आइल बानी पूजा कुमारी जी के घर पे। यहाँ से एगो छोटा सा सवाल रही। तो सवाल ई बा कि किस जानवर का दूध गुलाबी रंग का होता है। एमे 4 गो ऑप्शन हम बोलते हैं रउआ लोग के। 4 ऑप्शन ई बाटे ऊँट, गाय, दरियाई घोड़ा और भैंस। बताइए, पहले भैया से एक और आंसर पूछल जाए। हो सकता है कि ऊँट के होत होई, इतना कंफर्म नहीं कि, लेकिन ऊँट के कह सकता नहीं हो। चलिए एक बाद अब भाभी से पूछा था नहीं कि एक और आंसर का हुई। दरियाई घोड़ा। देखी यहाँ के बोलतनी दरियाई घोड़ा आ भैया बोलतनी ऊँट। तो रउआ लोग कमेंट बॉक्स में बताई कि एक और सही आंसर का हुई।